नजर अस्सलाम वालेकुम आज की वीडियो में हम उर्दू के मशहूर और पुराना शायर वली दक्नी के हवाले से बात करेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि बहुत से महक्कीन और नाकिदीन वली दक्नी को उर्दू का पहला शायर कहते हैं खासकर गजल के हवाले से उनका नाम लिया जाता है और उनके बारे में कहा जाता है कि वो उर्दू गजल का बव अदम है वली दक्नी जिसे मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी का बव आदम कहा है गुजरात में पैदा हुए उनके असल नाम के हवाले से इख्तलाफ पाया जाता है बाजी लोगों के मुताबिक उनका असल नाम वलीउद्दीन था जबकि बाजी कहते हैं कि वो शाह वलीउल्लाह थे जबकि मोहम्मद वली के तस्करे भी मिलते हैं मुख्तर ये है कि उनके नाम के हवाले से मुख्तफ आरा मिलती हैं उनके नाम के साथ साथ उनके शहर के हवाले से भी हम देखते हैं कि इख्तलाफ पाया जाता है बाज़ लोगों के मुताबिक वो गुजरात के रहने वाले थे और बाज कहते हैं कि वो दक्कन के रहने वाले थे ताहम जो मुस्तंद हवाले हैं उनको सामने रख कर हम ये कह सकते हैं कि वली दक्नी गुजरात के रहने वाले थे लेकिन उनका ज़्यादा वक्त दक्कन में गुजरा जहाँ तक वली दक्नी को उर्दू शायरी का बव आदम कहा जाए इस हवाले से भी मुख्तल आ रहा है जैसा कि मैंने तस्करा किया कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने वली दक्नी को उर्दू शायरी का बा आदम कहा है लेकिन और बहुत से जो नाकदीन है उनके मुताबिक वली दकनी से पहले अमीर खुसरो, वली कुतुब शाह और मीरान हाशमी जैसे शुरा ने पहले ही शायरी की थी इसलिए वली दक्नी को उर्दू शायरी का बा आदम नहीं कहा जा सकता वली दक्नी को तालीम हासिल करने का बेहद शौक था इसलिए तालीम के हसूल के लिए वो मुख्तफ इलाकों का सफ़र किया दीगर उलूम के साथ साथ उन्होंने तसवफ़ की तालीम भी हासिल की उनकी शायरी की बात की जाए तो उनकी शायरी को दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है एक वो शायरी जो उन्होंने दक्कन में किया जिसमें दक्कनी जबान के अल्फाज की कसरत है इसके बाद वली दक्नी दिल्ली आ गए जहाँ पर उसने फारसी को फोकस किया और अपनी शायरी में फारसी जबान के अल्फाज कसरत इस्तेमाल किए वली दक्नी ने मुख्तलफ असनाफ़ में तबाह आजमाई की लेकिन उनका नाम गज़ल के हवाले से मशहूर है यूँ हम कह सकते हैं कि गजल उनकी शनाख्त बन गई वली दक्नी के इंतकाल के हवाले से भी मुख्तल आ रहा है ताहम ज्यादातर महकिकीन इस बात पर मुतफक़ हैं के वली दकनी सत्रह सौ सात को वफात पाई वली दकनी की शायरी की खसूसियात की बात की जाए तो उनकी शायरी काफी मशहूर और दिलचस्प रही जबानो बया की बात की जाए तो चूँकि दकनी गीत भी लिखते थे इसलिए उनकी शायरी पर गीतों का असर भी है खासकर उनकी शायरी के हवाले से कहा जाता है कि उनकी शायरी में लोक गीतों का रंग नुमाया है जैसा कि मैंने बताया कि वली दकनी जब दकन में रहते थे उस वक्त उन्होंने जो शायरी की उसमें दकनी जबान के अल्फाज तरकीब कसरत से मौजूद हैं लेकिन जब वो दिल्ली मुंतकिल हुए वहाँ पर उसने फारसी पर खूस तवज्जा दी और अपनी शायरी में फ़ारसी अल्फाज तरकीब इस्तेमाल किए और फ़ारसी ज़बान से भरपूर इस्ता किया और इसी वजह से उसने उर्दू ज़बान में भी फारसी के अल्फाज तरकीब शामिल किए वली दकनी की शायरी की दूसरी खसूसियत उनकी जमाल परस्ती है जैसा कि हम जानते हैं कि जमाल ख़ूबसूरती को कहते हैं और जमाल परस्ती का मतलब है ख़ूबसूरती को चाहना या ख़ूबसूरती को समझना लेकिन इस बात की वजाहत करता चलूँ कि हुसन का ताल्लुक सिर्फ़ तानी से या औरतों के हसन से नहीं है बल्कि एक जमाल दोस्त शायर कायनात की हर चीज़ में हुसन तलाश करता है चाहे वो फूल हो बहार हो चाँद हो हर चीज़ की खूबसूरती को वो गहराई से महसूस करता है और अपनी शायरी में उस हुसन को बयान करता है वली दखनी की शायरी में कायनात के हुसन के साथ साथ महबूब के हुसन का तस्कर भी मौजूद है इस हवाले से एक शेर देखिए निकल ए दिल रुबा घर सू के वक्त है बेहिजाबी का चमन में चल बाहर नस्तरन है महताबी का बली दगनी जमालियात का इजहार करने वाले शायर हैं इसलिए वो जिंदगी की खूबसूरती को भी देखते हैं और महबूब की खूबसूरती को भी कायनात की खूबसूरती भी उनकी शायरी का मौजू है तो इंसानों की खूबसूरती का तस्करा भी वो बड़ी खूबसूरती के साथ करते हैं उनकी शायरी की एक और खसूसियत सोजु गुदाज है जैसा कि हम जानते हैं कि सोजु गुदाज का मतलब यह है कि शायरी में दर्द पाया जा रहा था और पिघलाने की कैफियत पाई जा रही थी एक शेर इस हवाले से मुहज कीजिए न हुए उसे जग में हरगिज करार जिसे इश्की बेकरारी लगे बलि दखनी की शायरी की एक और खसूसियत खारिजियत है जैसा कि हम जानते हैं कि शुरा हजरात दाखिलियत का भी इज़हार करते हैं और खारिजियत का भी दाखिलियत का मतलब यह है कि इंसान अपने अंदर के जज्बात का इजहार करे बाहर की दुनिया से कोई सरोकार न रखे और ख़ारजियत का मतलब यह है कि इंसान बाहर की दुनिया की तरफ देखे और उसके हवाले से अपने ख्याल का इजहार करें वली दकनी की शायरी का अगर जायजा लिया जाए तो उसमें खारिजियत का कािब नज़र आता है वो बाहर की दुनिया को देखते हैं और उसके हवाले से अपने नुत नज़र बड़े मौसर अंदाज में पेश करते हैं वली दकनी की शायरी की एक और खसूसियत तशबीहात व इस्तारत का इस्तेमाल है उस जमाने में तशबीहात व तशबहत्तारात की इतनी कसरत नहीं थी फिर भी वली दकनी ने अपनी शायरी में तशबीयात तो इत का बड़े अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया है एक सवाले से देखिए, तेरी की तोलानी को देखे। मुझे लेल जमिस्तान याद आवे वली दकनी की शायरी की एक और सिफत सादगी और सफाई है वो बड़े सीधे साधे अंदाज में शायरी करते हैं और उनकी जबान काफी साफ और शफाफ है एक शेर जिंदगी जाम ऐश है लेकिन फ़ायदा क्या अगर दवा नहीं वली दक्नी की शायरी की एक और खूसियत तसवफ़ है जैसा कि मैंने इस बात का तस्करा किया कि वली दक्नी तसवफ़ की चाट रखते थे और उन्होंने तसवफ़ की तालीम भी हासिल की थी और ज़िंदगी का एक बड़ा अरसा उन्होंने खन में भी गुजारा था इसलिए उनकी शायरी में तसवफ़ भी शामिल है वो इश्क हकीकी को बड़ी गहराई के साथ और मवसर अंदाज में बयान करते हैं एक शेर देखिए तुझ अलमताब का जो इश्को शदा हुआ हर खूब रो के हसन के जलवासू बे परवा हुआ वली दकनी की शायरी की एक और खूसियत हुसन इश्क है जैसा कि मैंने आपको बताया कि इश्क हकीकी के मजामी उनकी शायरी में कसरत से मिलते हैं लेकिन इसके साथ साथ महबूब के हसन के बारे में भी उनकी शायरी काफ़ी तादाद में है उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपने महबूब का हुसन और रश बयान किया है एक शेर मुलाहजा कीजिए खूब रो खूब काम करते हैं एक निगाह में ग़ुलाम करते हैं वली दखने की शायरी के ओर सिर्फ सरापा निगारी है जैसा कि हम जानते हैं कि सरापा निगारी का मफहूम यह है कि सर से पाँव तक लिखा जाए यानी बहुत से शायर जब अपने महबूब की तारीफ़ करते हैं तो वह उसका सरापा लिखते हैं कि उनके बाल कैसे थे उनका चलना कैसा था उनकी आँखें कैसी थी इस चीज़ को सरापन निगारी कहते हैं और जिस शायर के पास जितनी अच्छी महारत होगी वो तो अपने महबूब का सरापा उतना ही ख़ूबसूरत अंदाज में और दिलचस्प अंदाज में लिखेगा और लोग उसको दिलचस्पी से पढ़ेंगे एक शेर में मिसाल के तौर पर पेश कर रहा हूँ मौजे दरिया को देखने मत जाना देख तो जुल्फ अम्बरी की अदा वली दखनी की शायरी की एक और सिफत ये है कि वो सीगे तानीस का इस्तेमाल करते हैं जैसा कि हम जानते हैं कि चाहे फारसी शायरी हो या उर्दू शायरी दोनों शायरी में महबूब को मज़क्र बनाकर पेश किया जाता है लेकिन वली दक्नी की ये इनफरदीत थी कि वो महबूब को खातून की शिकल में यानी औरत की शिकल में पेश करते थे उनकी शायरी की एक और खसूसियत निशाति रंग अमेजब भी है इसका मतलब यह है कि वो मीर तकी मीर की तरह उदास शायर नहीं थे गमगीन शायर नहीं थे बल्कि वो ज़िंदगी के रोशन पहलू देखा करते थे और हम यूँ कह सकते हैं कि वो उम्मीद के शायर थे नौउीदी के शायर नहीं थे उनकी शायरी में खुशी की कैफियत पाई जाती है ज़्यादा गम को उन्होंने मौजों नहीं बनाया वली दकनी की शायरी के और खसूसियत मौजुअत का तनवू है जैसा कि हम जानते हैं कि मुख्तलिफ़ानों पर वो महारत रखते थे मुख्तलफ इलाक़ों का उसने सफ़र किया था मुख्तलिफ मुख्तलिम उसने हासिल किए थे और मुख्तलिफ असनाफ में उसने तबाह आजमाई की थी इसलिए उनके जो मौजूद हैं वो मुतनवे हैं बहुत से मौजूद पर वलिदन ने शायरी की है और अच्छी शायरी की है नाजरन कराम ये थी हमारी आज की वीडियो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो से आप कुछ ना कुछ सीखने के काबिल हो गए हैं किसी और शायर के साथ इन शुबारा हाजिर होंगे अल्लाह हाफ़